ये दोनों मिलके हमारा काट रहे हैं। मर्डर इन दोनों में से एक ने तो किया है, मगर चार्ज क्या लगाएंगे? क्या है इसमें? जजमेंटल है क्या फिल्म अपने ट्रेलर रिलीज के बाद से चर्चा में बनी हुई है। इस फिल्म में कंगना रनौत और राजकुमार राव लीड रोल में हैं। इस फिल्म के गाने वखरा स्वैग के लॉन्च पर कंगना रनौत और राजकुमार राव फिल्म की प्रोड्यूसर एकता कपूर के साथ रविवार रात प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहुंचे। इस प्रेस मीट में पहले तो गाने और फिल्म को लेकर सवाल जवाब हुए, लेकिन थोड़ी ही देर बाद कंगना और एक जर्नलिस्ट के बीच जमकर तूतू मैमेश शुरू हो गई। इस इवेंट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। दरअसल एकता कपूर, कंगना रनौत और राजकुमार राव अपनी फिल्म जजमेंटल है क्या के एक रिमिक्स प्रमोशनल सॉन्ग को लॉन्च करने पहुंचे थे, लेकिन प्रेस कॉन्फ्रेंस के समय एक रिपोर्टर ने जैसे ही सवाल पूछने से पहले अपना नाम बताया तो कंगना उनके खिलाफ वही अलर्ट हो गई। कंगना ने सवाल का जवाब देने से पहले उसे पुरानी खबर के बारे में याद दिलाते हुए उसकी जमकर क्लास लगाई। जस्टिन, तुम तो हमारा दुश्मन बन गए यार। अरे नहीं, बड़ी घटिया बातें लिख रहे हो। ऐसा है? हाँ, सच लिखता हूँ यार। कितनी ज्यादा गंदी गंदी बातें लिख रहे हो, इतना गंदा सोचते कैसे हो? Kangana, I don't think it's fair to say that. No, but is it fair for you to write stuff like that? Like what? Like what? Since you mentioned. No, Kangana, I really mean to ask. It's not fair for you to sit on that podium. You are bashing my film, Manikarnika. Have I done a mistake by making a film on you are calling me a jingoistic woman who's Kangana, making a film on nationalism. Is Kangana, it my mistake to make Kangana, a film if on... Kangana, if I may, with your permission, I did not even tweet anything about Manikarnika, so... I will send you. And I respect. And yeah, I, of course. And I, you I don't know. This is not the right way, Kangana. You cannot intimidate a journalist because you are at the power position here. Can Sorry. We have the? No. Of buddy, course, no. Because I didn't start it. You Sorry. Are iti. Yeah. एक second. आप चिल्लाना बंद कीजिए. आप चिल्लाना बंद कीजिए. आप कीजिए. लेकिन एक second. मामला शांत कराने की कोशिश में जब ऑर्गेनाइजर बीच में आए तो कॉन्फ्रेंस में मौजूद दूसरे रिपोर्टर भड़क गए। बात यहीं पर नहीं रुकी। इसके बाद कंगना ने कहा कि इस रिपोर्टर ने मणिकर्णिका से संबंधित इंटरव्यू के लिए पूरे 3 घंटे मेरे साथ में वैनिटी वैन में वक्त बिताया था। इतना ही नहीं, वह उन्हें पर्सनल मैसेज भी करते हैं। इसके बाद रिपोर्टर ने कहा, मैंने कभी आपको मैसेज नहीं किए, लिखे हैं तो स्क्रीनशॉट दिखा दीजिए। And Justin, you came to my van and we had lunch together and I offered you, we've had an interview together. And after that, of course, there are things that been happening and you yourself. So don't say that I am taking, you have spent at least 3 hours in my van. Okay, right? So you are a friend. In that context, I'm saying that after you came out of my van, things have changed drastically. So in that context, I know you personally. So don't try and tell me that I am intimidating you from here. When you have personally, you message me personally. Kangana, do you realize this is not fair? You message me personally. You come to my van. I never. So I am. Kangana. Don't try and tell me that I am being a star right now. I'm not being a star. I'm talking to like a friend. Sorry. Oh no. I think we need to clear this, Kangana. I think we need to clear this. I never spoke to you for 3 hours on your van. I did interview. You did. Kangana, let me speak. Did I interrupt when you were speaking this? This is not done. But since you started, let me confirm. I interviewed you for Manikarnika, which was done by the PR. Parag Desai, I think, was handling the film. I interviewed you for half an hour. We did not have lunch. I never messaged you ever. Yeah. I did my job. Let's come to you messaged me. Kangana, I did not. इस मामले को बढ़ता देखकर राजकुमार राव बीच में आए और रिपोर्टर से सबकी तरफ से माफी मांगते हुए शांत रहने को कहा। उन्होंने कहा कि अभी हम जो करने आए हैं उस पर फोकस करते हैं, फिर आराम से बात करेंगे। इस दौरान इवेंट में प्रोड्यूसर एकता कपूर, लेखिका कनिका ढिल्लन और फिल्म के निर्देशक प्रकाश कोवला मुड़ी भी मंच पर मौजूद थे। आखिर में कंगना ने रिपोर्टर से मजाकिया अंदाज में कहा, आप क्या चाहते हैं कि मैं सूती साड़ी पहनकर आती, आपसे महोदय और भाई साहब बोलकर बात करती? कंगना की ये बातें सुनकर पूरा माहौल शांत हो गया। बता दें कि कंगना रनौत की ये प्रेस मीट काफी चर्चा में है, इसके कई वीडियो तेजी से वायरल हो रहे हैं। सवाल आपसे ये है कि आप कंगना को, आपने भी कंगना के साथ में काम किया है, आप कंगना को मेंटल मानती हैं, जजमेंटल मानती हैं? मैं जजमेंटल नहीं हूँ, इसीलिए कंगना को एब्सोल्युटली मेंटल मानती हूँ। वो नॉर्मल होती तो मैं इतना काम नहीं कर पाती। यू हैव टू बी क्रेजी कंगना, पैशनेट, यू हैव टू बी अ वुमन हु बिलीव्स इन हरसेल्फ टू लिव हर लाइफ ऑन हर ओन टर्म्स द वे कंगना डज।
फिल्म जजमेंटल है क्या जुलाई के अंत में रिलीज हो रही है। फिल्म के ट्रेलर को जबरदस्त रिस्पॉन्स मिल रहा है। सर मेरे घर में एक कॉकरोच है, आता जाता रहता है। आज वो आया और रीमा और केशव की फोटो पे जाके बैठ गया। इसका क्या मतलब हो? उसे इंसाफ चाहिए।